पार्ट्स हैं उनके बहुत फ़ायदे हैं। तो इसको घर में बना के ज़रूर रखिए, सर्दियों में बहुत काम आने वाली चीज़ है ये। या आप हमसे भी इसको आप ले सकते हैं, आप मुझे कनेक्ट कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, इसे शेयर जरूर करिए। और बाकी मैं आप सबका धन्यवाद देना चाहता हूं, जिन्होंने भी जो भी आपके हमें कमेंट्स या लाइक्स हमें मिलते हैं तो उससे हमारा हौसला बढ़ता है और हमें भी होता है कि आपके लिए और अच्छी वीडियोस जो प्रोवाइड की जाए। तो आज के लिए इतना ही। मैं डॉक्टर संजय आपसे विदा लेता हूं। धन्यवाद।